25 साल की मराठा रानी ने बूढ़े औरंगजेब का घमंड तोड़ दिया। छत्रपति संभाजी महाराज और राजाराम महाराज के निधन के बाद मुगलों को लगा कि अब मराठा साम्राज्य खत्म हो जाएगा। लेकिन तभी मैदान में उतरी महारानी ताराबाई, गोद में 4 साल का बेटा और हाथ में नंगी तलवार। उन्होंने मराठा सेना को फिर से एकजुट किया और शिवाजी महाराज की गनीमी कावा नीति से मुगलों को दक्कन के जंगलों में भटका दिया। औरंगजेब 7 साल तक लड़ता रहा, अपनी दौलत और सेना दोनों गंवाता रहा, लेकिन ताराबाई का हौसला नहीं तोड़ पाया। आखिर 1707 में वही औरंगजेब ताराबाई को हराने का सपना लिए दुनिया छोड़ गया। यही वजह है कि आज भी इतिहास महारानी ताराबाई को मराठा साम्राज्य की असली रणचंडी कहता है। जय हिंद।